फिलहाल इस MT-15 में एक प्रॉब्लम आ गया है। क्या पब्लिक मतलब बरस जाएगा हमारे ऊपर। माशाल्लाह मतलब बहुत ज्यादा लाउड है, खतरनाक वाला। इतना का प्राइस ही आपको लगभग 40,000 का मिलेगा। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। गाइस हम आ चुके हैं एक फिर से नया वीडियो लेकर हमारी MT-15 के साथ। तो ये रहा मेरा MT-15, देख सकते हो व्हाइट ऑरेंज में। तो फिलहाल इस MT-15 में एक प्रॉब्लम आ गया है। क्या प्रॉब्लम है अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, तो आप लोग वीडियो पे बने रहो और प्रॉब्लम को देखो क्या प्रॉब्लम है। तो ये मेरी MT-15 को स्टार्ट किया मैंने, तो गाइस यही है प्रॉब्लम कि एग्जॉस्ट बहुत लाउड हो गया है। तो इस लाउडनेस को कमाने के लिए हम डीबी किलर लगाएंगे। तो चलो मैं दिखाता हूँ ये कितना लाउड है। मैं एक बार पूरा एकदम फ्लाई बाय मार के दिखाता हूँ, तो आप लोग वीडियो पे बने रहो। बहुत ही लाउड है ये एग्जॉस्ट। चलो चुपके से जाके डीवी किलर को लगाते हैं, नहीं तो पब्लिक मतलब बरस जाएगा हमारे ऊपर। तो गाइस फाइनली ये रहा हमारा MT-15 लेके आ गए हैं। देखा कितना लाउड है, माशाल्लाह मतलब बहुत ज्यादा लाउड है, खतरनाक वाला। तो हमने लेके आ गया है, देख सकते हो ये रहा डीबी किलर इस साइलेंसर का। गाइस छोटा सा डीबी किलर, इसका प्राइस है लगभग 800 रुपए के आसपास। तो चलो फटाफट से इसको साइलेंसर को खोलते हैं और खोलने के बाद इसको लगाते हैं। साइलेंसर चल बाबू भैया से डायरेक्ट बाबू। इसको खोलने के लिए हमको एलन की का जरूरत पड़ेगा। ये रहा एलन की, 5 mm का एलन की। तो 5 mm की एलन की से इस तीनों नाट को खोल देंगे अच्छे से। गाइस चलो अभी इस 2 स्प्रिंग को मतलब निकाल देते हैं और अभी इसको खोलना पड़ेगा। ये है आपका 6 mm का। साइलेंसर को मतलब कपड़ा से पकड़ना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत गर्म है अभी फिलहाल। ओह भाई तो ये रहा गाइस एग्जॉस्ट फाइनली एक्रोफोबिक का। कितना लाउड है देखना। तो चलो गाइस फिलहाल डीबी किलर को अंदर डाल देते हैं। ये रहा साइलेंसर, देख सकते हो ऐसे करके इसको ऐसे डाल देंगे। ये देखो डाल दिए और अभी एग्जॉस्ट को लगा देंगे। यहाँ पर बहुत गर्म है, इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। तो चलो अभी इस कवर को लगाते हैं, कार्बन फाइबर कवर को, जो कि डुप्लीकेट है। ओरिजिनल कार्बन फाइबर का पार्ट अगर लेने जाओगे गाइस तो मतलब इतना का प्राइस ही आपको लगभग 40,000 का मिलेगा। एक स्प्रिंग लग गया, अभी दूसरा वाला को लगाते हैं बस। तो गाइस हो गया हमारा साइलेंसर का डीवी किलर लगाना कंप्लीट। अभी फिलहाल चलो स्टार्ट करते हैं बाइक को। अभी आवाज सुनना। ओ भाई एकदम परफेक्ट आवाज है, ना ज्यादा है या फिर कम है। अभी रोड पे लेके जाके टेस्ट करते हैं कि कितना साउंड है। एक बार फ्लाई बाय मार के आप लोगों को दिखाते हैं। तो चलो गाइस मैं अभी एकदम फुल थ्रोटल जाके दिखाता हूँ आवाज कितना कम हुआ है, ये आप ध्यान रखना। तो गाइस देखा आपने कि कितना मतलब साउंड कम हो गया है। तो मतलब अभी एग्जॉस्ट एकदम परफेक्ट साउंड दे रहा है और मतलब किसी को प्रॉब्लम भी नहीं होगा।
तो चलो गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ ये डीबी किलर का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। तो चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। तो गाइस ये रहा डीबी किलर, इसको फिलहाल